ये हम आए हैं कुतुब मीनार के पास। हम जा रहे थे रेलवे स्टेशन, तो हमारा भाई ऑटो ख़राब हो गया, कद्दू भाई। यो मेरे जिगर के चल्ले, मेरे भाई के बल्ले ये अच्छू है भोसड़ी का वीडियो बना रहे, तेरी माँ का बहुत बड़ा कुत्ता है। ये देखो, ये सब छतरपुर का एरिया है।